हेलो दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं ये विंका का पौधा है। विंका जिसको इंग्लिश में पेरीविंकल भी बोलते हैं और हिंदी में सदाबहार भी कहा जाता है। आप देख सकते हैं लीव्स ग्रीन कलर के और फ्लावर जो है वॉयलेट या पिंक, व्हाइट, कार्माइन रेड कलर के भी होते हैं। इस पौधे का बॉटनिकल नेम कैथरेंथस रोजियस या विंका रोजिया भी कहते हैं, जो एपोसाइनेसी फैमिली का होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं विंका की मेडिसिनल प्रॉपर्टीज भी होती है। विंका के सूखे हुए होल प्लांट को मेडिसिनल यूज में लाया जाता है। इसमें एंटी कैंसर प्रॉपर्टी होती है, मीन्स कैंसर की ट्रीटमेंट के लिए इसको यूज किया जाता है।